बहुत लोगों को सोते समय स्नोरिंग होती है, जिसको खरांटे बोलते हैं। खरांटे बड़े खतरनाक हैं। थोड़ा बहुत आता है तो उसको हमें ठीक कर लेना चाहिए। ज़्यादा आता है जिसकी जांच की जाती है आपके ईईजी कुछ मशीनों के द्वारा, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम के द्वारा, क्योंकि उसमें आपके मस्तिष्क का वेव्स जो है ना डिस्टर्ब हो जाता है। उसमें बीटा वेव्स की ज़्यादा सक्रियता पाई जाती है, जिसका 0 to 50 हर्ट्ज पर साइकिल जो है बड़ा है। तो ये ध्यान रखा करो कि ये जो है ना खरांटे आने का कारण होता है कि जो एयर पैसेज हमारा है उसमें कहीं रुकावट होती है, और वो रुकावट कई प्रकार से हो सकती है। अब इसे मुक्ति के लिए क्या करना चाहिए? कुछ एक्सरसाइज हमने डेवलप किए। एक तो यहां पर हम बताते हैं आपके उज्जाई प्राणायाम। उसी प्रकार से ये 4 प्रक्रियाएं हैं जो आपके खरांटे की बीमारी से आपको मुक्ति दिलाएगा। तो इसे हम, और एक है हनुमान मुद्रा। तो पहले उन प्रयोगों को करेंगे, क्योंकि ये कनेक्टिकट यूनिवर्सिटी अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका जो है, वहाँ के वैज्ञानिकों ने, और सौभाग्य से वहाँ जाने का मौका मिला, तो हमने उस एक्सरसाइज को अपनी योग की प्रक्रिया से जोड़ करके इसे हमने डेवलप किया और इसका लाभ लोग उठाते हैं। तो पहला प्रयोग है, आपके शीतली जैसे प्राणायाम करते हैं उसी प्रकार शीतली प्राणायाम करते हुए दोनों हाथों को सामने रखिए। खड़े होकर करें तो और अच्छा है, बैठकर कर सकते हैं। इस प्रकार से अपने जीभ को ऊपर के तालू से लगा दीजिए, और ऊपर के तालू और जीभ का जो रूट है, जहां जीभ पीछे जुड़ी हुई है, वहां पर दोनों पर बल देते हुए ओम की ध्वनि के साथ सांस को निकालना है। आप देखेंगे कैसे एयर पैसेज को प्रभावित करता है, आपके गले को प्रभावित करता है। ये थायराइड के लिए बहुत उपयोगी है। तो ऊपर ले गए और ओम की ध्वनि के साथ ये 5 बार किया करो आप लोग। जीभ को पीछे ले जाकर के ऊपर तालू से लगाना उसके एपेक्स को, और जो रूट है वो नीचे दबा करके इस प्रकार से पीछे ले जाकर के तो ये 5 बार। दूसरा जो है, हाथ यहां रखो और सांस लेते हुए, और इसमें जो है आपके जीभ को वी आकार का बना लो, जैसे सितकारी करते हैं। तो शीतली, सितकारी, सितकार 3 प्राणायाम के साथ, और खूब ओम की ध्वनि के साथ सांस लेते हुए, गले को सिकोड़ते हुए ओम की ध्वनि के साथ सांस लेते हुए पीछे ले जाओ। ये भी 5 बार कर लिया करिए। तीसरा प्रयोग, दोनों दांतों को भींच लीजिए और जीभ से दांतों पर दबाव डालते हुए ओम की ध्वनि के साथ सांस लेना और ओम की ध्वनि के साथ सांस को छोड़ना। ये 3 क्रिया। अब हनुमान मुद्रा।
हनुमान मुद्रा की 5 क्रियाएं हैं। इसमें पंचमुखी हनुमान की तरह चेहरे को, इसका नामकरण हमने किया हनुमान मुद्रा। जबड़े को फैलाइए और धीरे धीरे दिखलाइए, देखेंगे कि ये पैसेज कैसे जो ना खींच रहा है। तो जो उसमें जो ना तनाव होता है वो धीरे धीरे जो ग्रोथ होता है, धीरे धीरे उस मांसपेशियां क्या होती हैं, बिल्कुल सख्त हो जाती हैं, सही हो जाती हैं। तो ये बाएं तरफ करेंगे, फिर सीधे, फिर दाहिनी तरफ। पहले एक एक बार ही करिएगा, फिर 2-2 बार करिए, फिर 3-3 बार करिए, क्योंकि एक एक बार भी करेंगे तो गले में थोड़ा दर्द तो होगा, क्योंकि अब तक गले को ऐसा एक्सरसाइज किया नहीं था, तो इसलिए जो है ना। दूसरी क्रिया, सामने 1.5 गज की दूरी पर ध्यान को स्थिर रखते हुए तीसरी क्रिया, ठूठी को कंठ कुप से लगा करके। चौथी क्रिया, ऊपर की ओर देखते हुए। पांचवी क्रिया, तो इससे जो है ना, जितनी हमारे गले की मांसपेशियां हैं उन मांसपेशियों को हर प्रकार से एक्सरसाइज हो जाती है, जिससे उनकी ताकत लौटती है। तो इसलिए जो है ना, वजन कम करना इसमें बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, क्योंकि इसमें कभी भी हार्ट चौक हो जाता है, कार्डियक अरेस्ट हो सकता है, कार्डियक अटैक हो सकता है, ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है। तो इसलिए जो है ना, इसके प्रति सावधान रहना।